नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए श्री विष्णु पुराण के चौथे अंश का 18वां अध्याय लाए हैं, जहां हम अनुवंश की बात करने वाले हैं। लेकिन इससे पहले हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही हम भगवान विष्णु का नाम ले लेते हैं ताकि हम सब भक्तों पर अपनी कृपा बनाए रखें। तो चलिए अब शुरू करते हैं इस अध्याय को। श्री पराशर जी मैत्रेय जी से कहते हैं कि ययाति के चौथे पुत्र अनु के सभानल, चक्षु और परमेशु नामक 3 पुत्र थे। सभानल का पुत्र कालानल हुआ तथा कालानल के सृंजय, सृंजय के पुरंजय, पुरंजय के जन्मेजय, जन्मेजय के महाशाल, महाशाल के महामना और महामना के उशीनीर तथा तितिक्षु नामक 2 पुत्र हुए। उशीनीर के शिबी, नृग, नर, कृमि और वर्म नामक 5 पुत्र हुए। उनमें से शिबी के पृषदर्भ, सुवीर, केकय और मद्रक ये 4 पुत्र थे। तितिक्षु का पुत्र रुद्र था। उसके हेम, हेम के सुतपा, सुतपा के बलि नामक पुत्र हुआ। इस बलि क्षेत्र रानी में दीर्घतमा नामक मुनि ने अंग, वंग, कलिंग, सुहिन और प्रौंड्र नामक 5 वाले क्षत्रिय उत्पन्न किए। इन बलिपुत्रों की संतति के नाम अनुसार 5 देशों के भी यही नाम पड़े। इनमें से अंग से अनपान, अनपान से दिविरथ, दिविरथ से धर्मरथ, धर्मरथ से चित्ररथ हुआ और जिसका दूसरा नाम रोमपाद था। इस रोमपाद के मित्र दशरथ जी थे। अज के पुत्र दशरथ जी ने रोमपाद को संतानहीन देखकर उन्हें पुत्री रूप से अपनी शांता नाम की कन्या गोद दी थी। रोमपाद का पुत्र चतुरंग था। चतुरंग के पृथुलाक्ष था और पृथुलाक्ष के चंप नामक पुत्र हुआ, जिसने चंपा नाम की पुरी बसाई थी। चंप के हरियग नामक पुत्र हुआ। हरियग से भद्ररथ, भद्ररथ से बृहद्रथ, बृहद्रथ से बृहत्कर्मा, बृहत्कर्मा से बृहद्भानु, बृहद्भानु से बृहन्मना, बृहन्मना से जयद्रथ का जन्म हुआ। जयद्रथ से ब्राह्मण और क्षत्रिय के सत्संग उत्पन्न हुए और उनकी पत्नी गर्भ से विजय नाम का पुत्र उत्पन्न हुआ। विजय के धृति नामक पुत्र हुआ। धृति के धृतव्रत, धृतव्रत के सत्यकर्मा, सत्यकर्मा के अतिरथ का जन्म हुआ, जिसने कि स्नान के लिए गंगा जी में जाने पर पिटारी में रखकर पृथा द्वारा बहाए हुए कर्ण को पुत्र रूप से पाया था। इस कर्ण का पुत्र वृषसेन था। बस अंगवंश इतना ही है। इसके आगे पुरुवंश का वर्णन सुनो। इस प्रकार श्री विष्णु पुराण के चौथे अंश का 18वां अध्याय समाप्त होता है। 19वें अध्याय में हम पुरुवंश का वर्णन करेंगे। धन्यवाद।